नीसू देशवाल ने जाने से पहले सभी को समझाया था कि स्टंट जैसे कामों को छोड़ दो, क्योंकि स्टंट में बहुत रिस्क है। मेरे भी किस्मत का कोई पता नहीं, जब तक किस्मत साथ दे रही है तब तक काम चल रहा है। जिस दिन किस्मत साथ छोड़ देगा उसी दिन हम चले जाएंगे। और ये नीसू देशवाल का बात सच हो गया, जो कि स्टंट के दौरान ही नीसू देशवाल चले गए। लेकिन आजकल क्या हो रहा है कि जो भी बंदा ट्रैक्टर को लेकर आ रहा है मार्केट में, वही स्टंट कर रहा है। तो चलिए आज मैं आपको एक खतरनाक स्टंट दिखाऊंगा, जिस स्टंट में नीसू देशवाल की तरह ही एक बंदा बॉल बचा था। तो चलिए उस वीडियो को देखते हैं। लेकिन उसे देखने से पहले दोस्तों, अगर आज भी जो नीसू देशवाल से प्यार करते हैं वो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। मुझे पता है कि नीसू के चाहने वाले जरूर करेंगे। तो दोस्तों ये रहा वीडियो।